हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे बेनाडिल का फार्मूला के बारे में। यह खांसी की सिरप होती है। इसमें जो साल्ट मिला हुआ होता है डाइफेन हाइड्रामाइन, हाइड्रोक्लोराइड, अमोनिया क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट एंड इथेनॉल होता है। डाइफेन हाइड्रामाइन एक एंटी एलर्जिक साल्ट होता है। जो अमोनिया क्लोराइड होता है यह एक्सपेक्टोरेंट होता है। इसका काम होता है हमारे गले में चिपचिपापन होता है, चिपचिपापन उसको दूर करता है। ये सोडियम सिट्रेट होता है, ये हमारे कफ को पतला करता है। इसका जो डोज होता है वो 4 साल से 6 साल के बच्चों में 2.5 ml दिया जाता है। जो 6 से 12 साल के बच्चे होते हैं उनमें 5 ml दिया जाता है। जो हमारे एडल्ट हैं 18+ होते हैं उनको 10 ml दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। छोटे बच्चों 4 साल से कम बच्चों में सिरप को अवॉइड करें तथा यूज करने से पहले डॉक्टर से कंसल्टेट ज़रूर कर लें।